धुप्याम छींकम छौंको छींक फेंकते रहो। अरे यार क्या इतनी देर से छीका पादी लगा रखे हो, ना बोले पा रहे हो तो बताओ, हम बोल दें आके। अरे माफी चाहेंगे, रुको रुको बोल रहे। तो हमारा नाम है बबोले मिश्रा। अरे यार उतनी देर से चौथी बार अपना नाम बता रहे हो, उससे आगे भी पढ़ी हो। बस छीका पादी नाम, छीका पादी नाम है नहीं तो हमारा नाम बबोले मिश्रा है। अरे यार हम आप सभी का छींक प्रतियोगिता में स्वागत करते हैं। तालियां। कोई बात नहीं, कौन बजाएगा ताली, 4 बार बजवा चुके हो। अब हम आप सभी से निवेदन करेंगे कि छींक के बारे में मंच पर आकर 2 शब्द कहें। ये निवेदन क्या होता है? नहीं निवेदन होता है। हाँ वही। वही कैसे? अबे यार बिचौली, अब कायदे से बैठ जाओ, समझे? नहीं ऐसा कंटाप मारेंगे कि कान से मिट्टी का तेल बहाए लगी। मिट्टी का तेल? अरे भैया मारिए मारिए, हमें भी मिट्टी के तेल की जरूरत है, यहीं से ले लेंगे, खरीदना नहीं पड़ेगा। मारिए। दे तुम्हें मिट्टी का तेल। अरे भैया भड़क काहे रहे हो, ना देना, खरीदेंगे। हमने तो सोचा तुम्हारा तेल बर्बाद हो जाएगा तो यहीं से ले लें। तो फिर चुप पे बैठ जाओ और छींके आए हो, अभ्यास करो। अरे बिचौली, अभ्यास क्या होता है? अभ्यास मतलब प्रैक्टिस। वो तो अभ्यास होता है। हम अभ्यास ही बोलेंगे। तुम्हें कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी होए तो बताओ और बता के भूल जाओ। अरे बिचौली अब चुपचाप बैठ ही जाओ, नहीं तुम्हारे ऊपर बैठ ही गई मैं, समझो? अरे लेकिन अरे पुन्ना दीदी, बिचौली तुम तो इतना डरात का है? वो का है ना कि एक बार ही हमका खेत में मिले रहे। अरे ना बताना। काहे आपका शर्म आ रही? उतनी देर से तो बड़ा मुंह चल रहा, टिपिर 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 टिपिर। अब हम बताइए। हाँ तो खेत में मिले रहे और लैटरीन गए रहे, तो हमने इनते कही कि अपना लोटा हमें दे दो, हम अपन लोटा लाना भूल ही गई हैं, मगर ई ना दी हैं। फिर हम इन्हीं के ऊपर बैठ गए और तभी तो ही पचक के और तभी तो ही हमका देख के इनकी थरथरी कांपत है। एक छींक प्रतियोगिता की कहानी सुनाने की ओ बताइए। आप छींक पे कुछ बात करते हैं। चंदन हलवाई, छींक पे 2 शब्द कहिए आके। छींको छौंको। मतलब छींक के बारे में कुछ बातें कहिए। देखो भैया, छींक खाने के लिए बहुत जरूरी है। इससे मन भी भरता है और इंसान का पेट भी। छींकने से हमारे फेफड़े कभी नहीं फटते और छींकने से हमारे गुर्दों में जमा हुआ सब कीचड़ साफ हो जाता है, समझे आवा? धन्यवाद। वाह वाह, तालियां। अब बड़े ही निरादर के साथ बुलाना चाहूंगा बिचौली, आओ तुम भी बोलो। हम नहीं बोलेंगे। कुछ भी थोड़ा बोल दो। हम नहीं। मिट्टी का तेल। रुको बोल ले। छको छकाओ, छींक मचाओ, छींकते रहो, छींक फेंकते रहो। अब आएंगे श्री बिटाने लाल त्रिपाठी जी। नमस्कार। मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ कि आप सभी ने मुझे इस लायक समझा कि मैं आज छींक प्रतियोगिता में आकर गदर 2 बना सकूं। और इस छींक प्रतियोगिता में मैं आज छींक की ताकत संस्कृत में समझाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सॉरी। मूड बिगाड़ दिया। अरे आप बोलिए, गलती हो गई इनसे। रुको बोल रहे। छींकने की ताकत संस्कृत में कफश्चित धुप्याम छीकम थुरथुरी अस्त्रवम संडास छीकुनिज्म प्राणगट पाद छीका परस्त्रव पादु छीकनाया।
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। वाह वाह, तालियां भैया तालियां। तुम जो है दिल को काटने वाली बात, एकदम संस्कृत में छींक, मजा आया। लाटी देवी आप आइए। हम बोल के नहीं, छींक के दिखाती हम। राम दुलारी अब आपकी बारी। राम दुलारी, ये नाम हमारी सफेद भैंस का था, बेचारी चोरी हो गई। हाय राम दुलारी, हमारी सफेद भैंस। हम बोले नहीं, छींका नहीं हम। पुन्ना दीदी अब तुम बोलो। छींकने से मन में जवानी की ऊर्जा जाग जाती है, छींकने से मन में रोमांस की भावना आती है और गाने बजने लगते हैं। छींकते तुम ही छिट्टियां, छींकते तुम ही छिट्टियां, नाक की मुंह से है दुआ, छींकते तुम ही छिट्टियां। अरे अरे, छींकने से तो बियाह तक हो जाते हैं। इनका हुआ था। हाँ हुआ था, बताओ तुम्हें क्या दिक्कत है? चुपचाप बैठ जाओ, ठीक? उतनी देर से टपर टपर वो कैंची ऐसे चल रहा, लगे पड़े हैं, लगे पड़े हैं। बंद कर दो, चुप। अरे पुन्ना दीदी के लिए जोरदार तालियां भैया, वाह मतलब वाह। अब छींक प्रतियोगिता शुरू की जाएगी। इसके कुछ नियम हैं। कोई प्रतियोगी छींकने के लिए नाक में फुरेरी नहीं घुसेड़ेगा और जो सबसे तेज छींकेगा वही जीतेगा और उसको इनाम में मिलेंगे 2 किलो मूली। अरे बिचौली, तुम पहले कहा आ रहे हो? लेडीज हो क्या? पहले महिला प्रतियोगी आएंगी क्योंकि लेडीज छींके फर्स्ट। हमारी पहली प्रतियोगी हैं पुन्ना दीदी। इनकी छींक में दम तो था, लेकिन अब हमारी दूसरी प्रतियोगी आएंगी लाटी देवी। अब आएंगी राम दुलारी। हाय राम दुलारी, हमारी सफेद भैंस चारा खाती थी, दूध देती थी। अब चुपचाप बैठ जाओ, समझे हो? सही की न्यू, बहुत चक्की है, इस चक्कर चक्कर मुंह चला था। आइए आइए। वाह वाह, हैट्रिक, मजा आ गया। अब सभी जेंट्स लोग आएंगे और सबसे पहले श्री बिटाने लाल त्रिपाठी जी। आइए बिटाने लाल जी, आइए बिटाने लाल। छियम छी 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 छियम। वाह, संस्कृत में छींक, सही है। चलो अब बिचौली तुम आओ। अच्छी अच्छी। अब खुदाई छीकापादी कर रहे हो तब नहीं। आरी। अब आएंगे हमारे पिछले साल के विजेता छुंदन हलवाई। अरे सब लोग कस के अपनी कुर्सी पे बैठ जाओ, अब भूकंप भी आ सकता है। छुंदन हलवाई का मुंह देखो, फुला के एकदम लाल है, तैयार है छींकने के लिए। अरे अरे भैया, कुर्सी सही से पकड़ लो। अरे अरे, हेलो दोस्तों, तो मेरा नाम है दी लाफ्टर मैन और मैं इस चैनल पर इस टाइप के वीडियो लाता रहूँगा क्योंकि मैं इस चैनल का होस्ट हूँ। और अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। लाइक शेयर सब्सक्राइब, क्यों पुन्ना दीदी, है ना? हाँ कही दीने हो और कही के बिल जरूर बचा दीने हो। वो होते हमार वीडियो सबसे पहले तुम्हारे लगे पहुंची, है ना?